अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट ईयर इंग्लिश के साथ मैं हूं नियाज हुसैन। डियर स्टूडेंट्स, आज हम करने लगे हैं क्वेश्चन नंबर वन है, व्हाई डिड आर्थर डिसएग्री विद हिज वाइफ। आर्थर अपनी बीवी से डिसएग्री क्यों था। आर्थर वाज अ जेंटलमैन, ही बिलीव्ड इन ह्यूमन लव, ही वाज नॉट ग्रीडी। नॉर्मा इंसिस्ट On pushing the button, she was ready to kill someone for money. Arthur considered it an immoral act and a murder, so he disagreed with her so, dear students, wife. Arthur was a gentleman. वो एक gentleman था, वो human love पे यकीन रखता था, वो greedy नहीं था। Norma greedy थी, वो ready थी to kill someone for money, वो हर किसी को मार सकती थी पैसों की खातिर। So, इसलिए वो डिसएग्री था विद हिज वाइफ। Why did Norma persuade her husband to agree with her? Norma ने अपने खामद को अपने साथ इत्तफाक करने की तरकीब क्यों दी? Norma wanted to get money to fulfill her wishes, but her husband was not ready to kill someone for money. Therefore, She kept on persuading her husband to agree with her. Norma अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए रकम हासिल करना चाहती थी, मगर उसका खामद रकम के लिए किसी को कत्ल करने पर राजी ना था। इसलिए वो अपने खामिद को अपने साथ इत्तफाक करने की तरकीब देती थी, जोर लगाती थी। Dear students, question number 3 है, what were the reasons Norma gave to her husband to accept the offer? पेशकश कबूल करने के लिए Norma ने अपने शौहर को कौन कौन से दलाइल दिए? She tried to persuade her husband by saying that they would not kill someone. They were doing it for research purpose. But in return they would get $50,000. They would make a trip to Europe and build a little cottage on the island. They would have a nicer apartment, nicer furniture, nicer cloth and a car. Norma ने अपने खामन को बताया कि वो लोग किसी को कत्ल नहीं करेंगे, वो एक तहकीक करेंगे, इसके बदले में वो उन्हें $50,000 देंगे। Why did Mr. Stewart continue persuading Norma? Probably he was an agent for a company. He wanted to get his commission from the company. He knew that Norma was a greedy woman. She was easy prey for him. Therefore, he continued persuading Norma to push the button. शायद वो किसी कंपनी का एजेंट था। वो कंपनी से अपना कमीशन हासिल करना चाहता था। वो जानता था कि Norma एक लालची औरत है, वो उसका आसान शिकार है, इसलिए उसने Norma को बटन दबाने के लिए तरकीब देना जारी रखी। What was the significance of Arthur's life insurance policy? Arthur's life insurance policy was for $22,000. According to its terms and conditions, his family would get double in case of his accidental death. Arthur की बीमा जिंदगी की पॉलिसी के क्या अहमियत है? आर्थर की जिंदगी पॉलिसी की बहुत अहमियत है। ये इस पॉलिसी की रकम है जो Norma को मिलती है। बीमा कंपनी वाक्य के बाद अपने मुवक्किल को बीमा की रकम अदा करके अपने साख यकीनी बनाना चाहती है। शरायत और हालात के मुताबिक उसकी जो जिंदगी की पॉलिसी थी या उसकी बीमा पॉलिसी थी वो थी $25, लेकिन अगर वो किसी एक्सीडेंटल मौत में मरते हैं तो वो
डबल हो जाती है, और वो क्या हो जाती है, $50,000। What was the message Norma received on pushing the button? When Norma pushed the button, she received a sad message about her husband's death from Lenox Hill Hospital. Norma के बटन दबाने के बाद Norma ने जो मैसेज रिसीव किया वो ये था कि हॉस्पिटल से कॉल आती है कि आपके खामद की डेथ हो गई है किसी एक्सीडेंट में। डियर स्टूडेंट्स, अब हम करने जा रहे हैं सिनोनिम्स ऑफ बटन बटन। सबसे पहले है हु डू यू रिप्रेजेंट, डिमांडेड नॉर्मा, डिमांडेड का मतलब है आस्क्ड। दूसरा है मिस्टर स्टीवर लुक्ड एम्बरेस्ड अशेम्ड। नो शी कुड नॉट सीम टू ब्रीथ, शी स्ट्रगल टू हर फीट एंड वॉक इन टू द किचन नबली सेंसलेसली senselessly, nobly, senselessly. She glared at the curtain as she unlocked the door. Wo ghurti hai front. Arthur stared at her appalled, surprised. No, truly she was furious. Wo bahut gusse thi. Furious, angry. Furious, hungry. The offer is completely genuine. Genuine कहते हैं real. Genuine कहते हैं real. Norma repressed a smile. Repressed, checked. Arthur looked incredulous. Suspicious. The package was laying by the front door. Package कहते हैं bundle को। She shuddered at her own thoughts. Shudders का जो synonym है वो है shiver. इसका मतलब है कांपना, लरजना। Impulsively, Norma picked up the card up, जोर से, जबरदस्ती से, instinctively. Norma looked disgusted, appalled. Norma made a scuffing sound. Scuffing का synonym है taunting. She was sure, no, it was a sale pitch, persuasive talk. Mr. Stewart's tone had been offensive, dil shakan, annoying. There was all this foray over a meaningless button, Dash, prore, tarifo, tassin, reds, dash. Steward nodded monetarily, agreed. She locked the front and joined Arthur in elevator. Elevator कहते हैं उठाने वाला। Elevator synonym of electric lift. Elevator का जो synonym है वो है electric lift.
आर्थर्स वाइस वाज गॉडर्ड, गॉडर्ड कहते हैं चुकन्ना। गॉडर्ड का सिनोनिम है केयरफुल, केयरफुल। द बॉटम इज वुडन, बॉटम कहते हैं बेस को। बॉटम का सिनोनिम है बेस, बेस। नॉर्मन स्टेयर्ड एट द स्मॉल मैन, स्टेयर्ड कहते हैं देखना, घूरना। स्टेयर्ड लुक्ड, स्टेयर्ड लुक्ड। डियर स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने इस लेसन से कुछ ना कुछ सीखा होगा, और ये जो मैंने आपके सामने लेक्चर डिलीवर किया है ये आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा आपके एग्जाम्स में। तो ये जो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे जो बार बार एग्ज़ाम में आते रहे हैं, तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि इस दफ़ा भी आएंगे। और जो ये सिनोनिम्स मैंने आपके सामने डिलीवर किए हैं ये भी बहुत ही अहम है जो बार बार एग्जाम्स में आते हैं। सो ऐसी वीडियोस या फिर लेक्चर हासिल करने के लिए आपको मेरे चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा, और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, और ताज़ा वीडियो का नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू। आप पीडीएफ फाइल भी हासिल कर सकते हैं। आप पीडीएफ फाइल हासिल करने के लिए मेरे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं 0300 122 78 78 0300 122 78 78।